मैं ये भी आपको दिखाऊंगा कि ये गियर डैमेज है। इसके जो गियर के ये जो ऊपर ये आपके ये छोटे छोटे पॉइंट देख रहे हैं, इस गियर के नीचे वाले जो ये नीचे वाला गियर है, इसके गियर के कुछ लॉक हैं वो टूटे हुए हैं, तो जिसकी वजह से इसका, अभी मैं इसका गियर को निकालता हूँ तो मैं भी आपको दिखाता हूँ कि कहाँ से ये इसके लॉक टूटे हुए हैं। अगर आप ये चेक करें तो इसका ये देखें, इसका ये 2 लॉक टूटे हुए हैं, जिसकी वजह से जब ये गियर फ्यूज़र को और ऊपर तमाम गियर को जब ये मूव कराता है तो ये फ्यूज़र के गियर के ऊपर से ये स्लिप हो जाता है, जिसकी वजह से आपका जो प्रिंटर है काफ़ी ज़्यादा शोर करता है।